हम इसमें एयर निकालने का अमल शुरू करेंगे, जिसको बर्पिंग कहते हैं। मैं इस तरह से होजेस को प्रेस करूँगा और यहाँ से कुछ ना कुछ जो एयर ट्रैप होगी वो निकलती रहेगी। साथ में इंजन रन है, तो जैसे ही टेम्परेचर अप होगा तो थर्मोस्टेट भी ओपन हो जाएगा और ये कूलेंट तमाम इंजन में सर्कुलेट कर जाएगा। इसको हम कहते हैं बर्पिंग। ये कूलिंग वाला सिस्टम, कूलेंट हमारा चेंज हो चुका अल्हम्दुलिल्लाह, और बर्पिंग भी हमने कर ली, ये रिमूव हो गई इससे। अभी थोड़ा सा टेम्परेचर और चाहिए ताकि थर्मोस्टेट ओपन हो जाए और हमारा कूलेंट कंप्लीट इंजन के अंदर सर्कल ले ले। अच्छा, इसमें कूलेंट का लेवल भी फिर जैसे ही थर्मोस्टेट ओपन होगा थोड़ा सा कम होगा, तो हमने इसके बाद